Hey guys, welcome back to the channel. My name is Deepika Brown and this video is gonna be super fun because we're gonna discuss कि cabin crew के लिए आपको क्या क्या requirements है, क्या eligibility criteria है and much more. So if you're interested in such type of videos along with fashion and beauty, so don't forget to hit the subscribe button and put the notification bell to on position and like the video. So without any further ado, let's get started. So for those who don't know me and seeing this face for the very first time, I am working with an airline from past 7 years as a cabin crew in charge. So it was a dream job for me also and 12th के बाद पता ही नहीं होता यार करना क्या है. Like even I was not having so much. मुझे टीचर बनना था. मेरी बहन ने बोला कि यार कैबिन क्रू बन जा, बिल्कुल बैठ के बस मेकअप ही तो करना है, क्या करना है, बस मेकअप कर और फ्लाइट पे चले जाए. नहीं, आई वाज लाइक हाँ यार मेकअप करेंगे, कुछ अलग करते हैं. तो मैंने सोचा, ऐसा नहीं है कि बचपन से मेरे दिमाग में था कि हाँ भाई कैबिन क्रू बनना है. मेरी बहन ने ये आइडिया डाला मेरे दिमाग में ना, लाइक या पापा मम्मी मुझे ना कैबिन क्रू बनना है, बट पता नहीं था कि करना क्या है. सो इफ यू आर वन ऑफ देम आई वुड लव टू हेल्प यू आउट कि कैसे क्या करना है रेदर देन वेस्टिंग योर मनी समवेयर एल्स. यूट्यूब है यार आजकल, तो बच्चे को यूट्यूब चलाना आता है. दैट टाइम आई वॉज नॉट सो एडवांस, मुझे मेकअप तक ढंग से करना नहीं आता था. सो आई थिंक इट विल हेल्प यू आउट एंड इफ इट डज प्लीज हिट द लाइक बटन. अगर आपको लगे कि वीडियो थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव था सो प्लीज हिट द लाइक बटन. शेयर विद योर फ्रेंड्स हु आर इंटरेस्टेड इन द सेम फील्ड एंड सब्सक्राइब टू द चैनल फॉर मोर सच वीडियोज. स्टार्ट करते हैं कि आपकी एज कितनी होनी चाहिए. सो मिनिमम एज जो डोमेस्टिक के लिए है वो 18 ईयर्स होनी चाहिए और इंटरनेशनल के लिए 21 ईयर्स होनी चाहिए और मैक्सिमम जा सकती है आपकी समवट अराउंड 27 तक. इट डिफर्स फ्रॉम एयरलाइन टू एयरलाइन और डिपेंड करता है कि आप फ्रेशर हो या आपके पास कोई एक्सपीरियंस है. अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो ऑब्वियसली आपको एयरलाइंस लिवरेज देती हैं. हाउएवर इफ़ यू आर फ्रेशर तो आपकी एज 18 to 27 फॉर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल के लिए 21 to 27. मेल फीमेल दोनों के लिए ही अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं. सो इट्स अ वेरी गुड फील्ड दैट यू कैन वर्क विद. पैसा ही पैसा और बहुत सारे पर्क्स है यार. इट्स नॉट अबाउट जस्ट पैसा, बिल्कुल पर्सनालिटी चेंज और सो मेनी पॉजिटिव चेंज देखने को मिलते हैं. एंड आई एम अ लाइव एग्जाम्पल एंड आई हैव एक्सपीरियंसेस, दैट्स व्हाई आई एम शेयरिंग इट विद यू गाइस. के बाद आता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए. फॉर डोमेस्टिक इट्स 12th पास. आपको 12th पास होना चाहिए विद अ रिकग्नाइज्ड बोर्ड. और जो इंटरनेशनल के लिए आता है वो समटाइम इट्स ग्रेजुएट. So like for the airline that you are applying, you can see whether they are asking for graduation or they are good to go with 12th pass. So it differs. Then is height. So for females, it's 155 centimeter minimum height. हाइट के बारे में भी बहुत ज़्यादा डाउट रहता है लोगों को. So for females आपकी मिनिमम हाइट होनी चाहिए 150 सेंटीमीटर एंड फॉर बॉयज़ आपकी मिनिमम हाइट होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर. So if you are not aware about how much is your height, please guys do measure it so that you have an idea कि आपकी हाइट कितनी है, whether you are eligible or you are not. Then एक डाउट मुझे मतलब किसी ने मेरे से पूछा कि हील्स पहनेंगे तो चलेगा क्या. गाइस जब वो आपकी हाइट चेक करते हैं ना तो आपके शूज़ वो रिमूव करवा के एंड देन दे चेक योर हाइट एंड देन यू हैव टू स्टैंड स्टिल एंड देन दे चेक योर हाइट. सो हील से आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलने वाला है. आपकी हाइट जितनी है उतनी ही होगी. सो मेक श्योर दैट यू आर चेकिंग योर हाइट इन एडवांस सो दैट यू हैव एन आइडिया कि यू आर क्वालिफाइंग और यू आर नॉट. हाइट है तो बस हो गया. वेट भी उतना ही मैटर करता है कि आपका वेट उसके आपके हाइट के अकॉर्डिंग है या नहीं है. तो आपको कैसे पता लगेगा कि आपका जो वेट है आपकी हाइट के अकॉर्डिंग है या नहीं है. सो फॉर दैट BMI इज देयर. वो BMI चेक करते हैं. अब आप बोलोगे BMI क्या है. सो BMI इज बॉडी मास इंडेक्स. कैसे कैलकुलेट करना है, फॉर्मूला में आपको जाने की जरूरत ही नहीं है. गूगल पे जाओ, BMI कैलकुलेटर गूगल करो, उसमें आप अपना हाइट डालो, वेट डालो, एक रेंज आएगी. ठीक है. अब वो जो फीमेल्स के लिए वो रेंज है वो 18 से स्टार्ट होके 22 तक जाती है. अगर आपका इस रेंज के अंदर आता है सो यू आर गुड टू गो. फॉर मेल्स इट स्टार्ट फ्रॉम 18 एंड एंड्स एट 25.
सो अगर इसके बीच में आता है 18 आ रहा है आपका या लास्ट 25 भी आ रहा है, यू आर गुड टू गो। अगर ज्यादा आ रहा है, आपका वेट इस रेंज से ज्यादा आ रहा है, सो आप उसको रिड्यूस कर लो यार, यू हैव टाइम, यू कैन रिड्यूस नो। अगर कम आ रहा है तो अपना वेट इंक्रीज कर लो। सो दैट्स हाउ इट इज अबाउट द वेट। अगला जो डाउट आता है, इट्स अबाउट मैरिटल स्टेटस क्या होना चाहिए। सो फॉर फ्रेशर्स यू शुड बी अनमैरिड। अगर आप एक्सपीरियंस हो, यू कैन बी मैरिड। सो बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अगर हम कैबिन क्रू बन गए हम शादी नहीं कर सकते। ऐसा नहीं है यार, वंस यू जॉइन द कंपनी यू हैव सर्व्ड अ पर्टिकुलर पीरियड, आप शादी कर सकते हो, नोबडी इज स्टॉपिंग यू। शादी करने से क्या है यार, क्रू के शादी नहीं करेंगे। देन द सेकेंड डाउट दैट दे हैव इज कि इफ लाइक आफ्टर किड्स यू कैन नॉट वर्क विद एन एयरलाइन। I have a 8-month baby and I'm still working with the airline. So it's nothing like that. Moreover, airline तो आपको facilities provide करती है, like they give you ML is maternity leave. When you are pregnant, they will give you leave, out of which a particular period is paid leaves. So और क्या चाहिए? So leaves भी मिलती है, everything is there, and once you get that experience, you can fly even if you have a baby. So the next thing is टैटू नहीं होने चाहिए। मतलब कैसे नहीं होने चाहिए, अगर आपके कहीं पे विजिबल नहीं होने चाहिए। अगर आज मैं यहाँ टैटू करवा लूँ, यहाँ टैटू करवा लूँ, तो वो नहीं चलेगा। टैटू नहीं होने चाहिए। आपके फेस पे स्कार्स नहीं होने चाहिए, जैसे कट वगैरह होता है दैट इज वेरी विजिबल फेस वगैरह पे, वो नहीं होना चाहिए। देन एक्ने नहीं होने चाहिए। लाइक अगर एक दो एक्ने किसी को हो जाता है दैट इज वेरी नॉर्मल एंड दैट कैन बी कंसील्ड ऑल्सो। बट अगर ज़्यादा फेस ऐसा एक्ने आ रहे हैं फेस पे, सो एट द टाइम ऑफ इंटरव्यू इट्स नॉट गोना हेल्प यू आउट। सो इफ यू हैव दैट कैन बी ट्रीटेड। नेक्स्ट थिंग इज ग्रूमिंग। ग्रूमिंग कैसी करके जानी है? ग्रूमिंग नीड्स टू बी वेरी फॉर्मल। और मेकअप ऐसा नहीं है कि आपको किसी अगर इंटरव्यू आ गया है, सब कुछ प्रोसेस हो गया है, आपका इंटरव्यू की डेट है और आप कहीं पार्लर में जा रहे हो, नथिंग लाइक दैट। आपको बिल्कुल बेसिक ग्रूमिंग करके जानी है, ऐसा कुछ ग्लिटर विटर मत लगा के जाना। वेरी बेसिक ग्रूमिंग, उसमें आता भी है आपको हर एयरलाइन का कि कैसी ग्रूमिंग चाहिए उनको, सब कुछ लिखा हुआ आता है। वेरी बेसिक फॉर्मल अटायर होता है, वो सब पहन के जाना है और जैसा बेसिक मेकअप आप कर सकते हो वैसा मेकअप करके जाना है, दैट्स ऑल, नथिंग वेरी मेक। तो अब बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए होंगे। ऐसा नहीं है कि आपका इंटरव्यू क्लियर हो रहा है एंड जस्ट बिकॉज ऑफ एनी डॉक्यूमेंटेशन यू आर गेटिंग स्टक और कोई भी XYZ ऐसा कुछ हो रहा है। ऑब्वियसली यू विल नॉट वांट दैट कि सब कुछ क्लियर हो गया एंड देन बिकॉज ऑफ जस्ट वन सिंगल डॉक्यूमेंट लटक गए। सो CV चाहिए होगा आपको। आई वुड रिकमेंड कि आप एक वो जो फाइल आती है फोल्डर वेर इन यू कीप ऑल द डॉक्यूमेंट्स, उसमें अपना CV लगा लो बिकॉज दैट्स हाउ इट लुक्स मोर प्रोफेशनल। सो यू कैन टेक आउट फ्रॉम दैट एंड यू कैन गिव द CV। अच्छे से CV बना लो यार। लाइक व्हेन यू विल गूगल यू विल गेट सो मेनी थिंग्स दैट हाउ टू मेक अ CV फॉर अ क्रू, और वैसे करके आप एक CV तैयार कर लो अच्छे से। देन पासपोर्ट साइज फोटो या फुल लेंथ फोटो, जो फोटो होगी आप उसको फॉर्मल अटायर में क्लिक करवाना विद अ प्लेन बैकग्राउंड, क्योंकि बिल्कुल ही फॉर्मल चाहिए होती है ये। देन व्हाट इज रिक्वायर्ड इज योर आधार कार्ड एंड पैन कार्ड। सो अगर आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड नहीं है एट द टाइम ऑफ इंटरव्यू एंड योर पासपोर्ट, सो अगर ये तीन चीज़ें आपकी नहीं है बट यू कैन, इंटरव्यू आ गया, आपको पता है इस डेट पे जाना है, व्हाट यू कैन डू इज गो ऑनलाइन एंड अप्लाई। अगर आपके पास कोई भी तीनों में से डॉक्यूमेंट नहीं है, यू विल गेट अ रिसीट ऑफ इट एंड यू कैन शो दैट रिसीट कि मैंने अप्लाई किया है, आई विल बी गेटिंग इट सून। दैट्स व्हाट हैपेंड विद मी ऑल्सो। लाइक आई वॉज नॉट हैविंग पासपोर्ट एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम, और बिकॉज मुझे था कि इंटरनेशनल फ्लाइट मिलेगी तो ही मुझे पासपोर्ट चाहिए होगा, ऐसा नहीं है। दैट इज द रिक्वायरमेंट कि उनको पासपोर्ट चाहिए। सो व्हाट यू कैन डू इज आप अप्लाई करो, आपके पास एक रिसीट आएगी, उस पर रिसीट नंबर भी होगा दैट यू कैन शो टू देम and you will be good to go. Then what you require is your 10th and 12th marksheet. 10th की तो आपको पता ही है कि उस पर फोटो होती है and there are all the details that they can confirm with. और 12th की उनका क्राइटेरिया ये है that to be a crew you should be 12th pass and from a recognized board. So that's why 12th mark sheet is also mandate. So original भी लेके जाओ और xerox भी लेके जाओ and keep all the xerox ready so that in case the interviewer is asking you,
you can give them then and there, and you don't have to run here and there कि यहाँ पे Xerox का हो गया आसपास. So that's it. In case you have any doubt, you can comment down below and I will be replying to all your doubts. So I hope this video was informative and useful. And if you have any friends who are interested in such type of thing, like who are interested in aviation, please share it with them so that it can help them out. Or if you feel so this video was informative and can help you out in future, please hit the like button, subscribe to the channel. Till then, sit back, relax. Bye bye.